हे गाइस, वेलकम बैक टू अ ब्रांड न्यू। यार फिर से नहीं दिख रहा आपको, मतलब आप सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो। कुछ तो कर रहे हैं, कुछ भी नहीं कर रहे। फटाफट से करो तभी दिखना शुरू होऊंगा मैं। यार तुम सबको लगता है कुछ कर रहे हैं, मतलब तभी दिखना शुरू हो फिर से आपको। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं वीडियो को। हे गाइस, वेलकम बैक टू अ ब्रांड न्यू। गाइस मैं आज आप सभी के लेके आया हूँ फुल सेटअप पीसी बिल्ड अंडर 40 के। बिल्कुल सही है, 40,000 में मैं आप सभी के लिए फुल सेटअप पीसी बिल्ड लेके आया हूँ, जिसमें आप अच्छी गेमिंग तो कर लोगे, साथ में आप एडिटिंग भी कर लोगे अच्छी। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक बात बोलूँगा, जिसके भी कोई भी सजेशंस हो या कोई पीसी बिल्ड कर रहा हो उसके बारे में कुछ पूछना हो उसने, तो मुझे कमेंट सेक्शन में भी आप पूछ सकते हैं, या फिर मुझे आप इंस्टाग्राम पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। वहाँ मैं सबकी हेल्प करता हूँ। जब मुझसे क्वेश्चन पूछते हैं तो वहाँ मैं आपकी हेल्प भी ज़रूर करूँगा। तो चलिए क्या स्टार्ट करते हैं वीडियो को। मेरा नाम है कशिश और आप देख रहे टेक्नो कैश। अगर आपका भी इंटरेस्ट है ऐसी पीसी कंटेंट में, गेमिंग पीसीज में गाइस, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करो। चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से आपको एक बात बोलना चाहूंगा मैं कि ये बिल्ड बेसिकली उनके लिए है जो जिनको गेमिंग अच्छी लगती है, गेम्स खेलना अच्छा लगता है, या जो सोच रहे हैं कि मुझे अपनी गेमिंग स्किल अच्छी करनी है, मुझे गेमिंग करियर बनाना है। बेसिकली उनके लिए स्टार्टअप ये बिल्ड है। और जो चाहते हैं कि हमारा बजट भी कम है, मुझे यूट्यूब पे वीडियोस डालनी है अपनी गेमिंग की वगैरह की, या कंटेंट क्रिएट करना है अपना, वीडियो एडिटिंग करनी है, तो बेसिकली उनके लिए भी ये बिल्ड है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी इस बिल्ड को। जो हमारा फर्स्ट कंपोनेंट है वो है प्रोसेसर जिस बिल्ड में हम यूज कर रहे हैं वो Ryzen 5 3400G। बेसिकली गाइज ये एक APU है। APU मतलब इसमें आपको इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स देखने को मिल जाएंगे। आपको अलग से एक डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड यूज करने की जरूरत नहीं है इस बिल्ड में। अगर मैं इस प्रोसेसर की बात करूं तो इसमें आपको 4 कोर एंड 8 थ्रेड्स देखने को मिल जाते हैं। इसकी बेस क्लॉक 3.7 GHz है, इसकी बूस्ट क्लॉक 4.2 GHz है। और इसमें आपको वेगा 11 ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं, जिसमें आपको टोटल नंबर ऑफ कोर जीपीयू के 11 देखने को मिल जाते हैं। अगर ओवरऑल मैं इसकी परफॉर्मेंस की बात करूं इसी एपीयू की, तो यार ये एपीयू आपको 720 पे लो टू मीडियम पे आपको अच्छे एफपीएस दे देगा, एंड आपको 1080 लो पर भी अच्छी एफपीएस दे देगा। सारी ही ट्रिपल टाइटल्स को चलाने की कैपेबिलिटी ये प्रोसेसर रखता है बेसिकली। तो बेसिकली आपको हर एक ट्रिपल टाइटल की एक्सपीरियंस ये प्रोसेसर दे देगा। किसी भी गेम को ऐसा नहीं कि चलाएगा नहीं, हर एक ही गेम को चलाएगा बेसिकली। तो गाइस ये प्रोसेसर ये आपको देखने को मिल जाएगा वेदांत कंप्यूटर से ही 15,300 समथिंग का, वहां से आप बाय कर सकते हो। और ये एक वेबसाइट ऑफिशियली वेबसाइट है, जेन्युइन वेबसाइट है, वहां से आप बाय कर सकते हो। हमारी वीडियो में जो भी वेबसाइट आपको बताई जाती है, रिकमेंड करी जाती है, वो सारी जेन्युइन वेबसाइट्स होती है गाइस। तो अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट कंपोनेंट की, जो कि है मदरबोर्ड जिस बिल्ड में हम यूज कर रहे हैं वो MSI का A320M Pro Max। बेसिकली गाइस बजट बिल्ड है, 40,000 में इस बिल्ड को कर रहे हैं फुल सेटअप। तो गाइस ये मदरबोर्ड बेसिकली एंट्री लेवल का मदरबोर्ड ही है। इसमें आपको 2 रैम स्लॉट देखने को मिल जाएंगे। 3rd जनरेशन को सपोर्ट करता है, हमारा प्रोसेसर भी 3rd जनरेशन का ही है, तो उसको सपोर्ट करता है। NVMe स्लॉट्स आपको देखने को मिल जाएगा, एक डेडिकेटेड अलग से, सारे पोर्ट्स अवेलेबल हैं। तो बेसिकली गाइस ओवरक्लॉक करने का मत सोचना, रैम थोड़ी बहुत कर लेना, लेकिन प्रोसेसर को ओवरक्लॉक करने का बिल्कुल मत सोचना। मतलब एंट्री लेवल का ही है तो ओके ही है, ठीक है ना। बजट के हिसाब से इस प्रोसेसर को चलाएगा, वजह से कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। तो आपको ये अमेजोन से देखने को मिल जाएगा 4,040-41 के आसपास का, वहां से बाई इसको कर सकते हो। तो अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट कंपोनेंट जो कि है रैम जिसमें यूज कर रहे हैं हम यार XPG की रैम यूज कर रहे हैं, 8GB की सिंगल स्टिक। इसकी मैं बेस फ्रिक्वेंसी की बात करूं तो आपको 32 मेगाहर्ट्ज पर ये रैम देखने को मिल जाती है। हीट सिंक की बात करूं तो अच्छी हीट सिंक है, मतलब कोई भी इशू आपको नहीं होगा। और लाइफ गारंटी तो आजकल हर एक रैम की अच्छी खासी मिल रही है यार। और ये रैम आपको देखने को मिल जाएगी प्राइम ABGB से ही 4,050 रुपये के बड़े रैम से। आपको एक टिप देना चाहूँगा, अगर आप फ्यूचर में एक रैम स्टिक और ऐड करते हो तो यार आपके ओवरऑल आपके APU की परफॉर्मेंस और भी ज़्यादा अच्छी हो जाएगी बेसिकली। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट कंपोनेंट जो कि है पावर सप्लाई। जिस बिल्ड में हम यूज कर रहे हैं वो है एंटेक की VP450 वॉट की पावर सप्लाई। इस बिल्ड के लिए मोर देन इनफ है यार, 80+ वाइड सर्टिफाइड पावर सप्लाई है। फ्यूचर में कोई कार्ड भी अगर आप ऐड करते हो RX 570 या 1650 सुपर, तो उस कार्ड को भी चलाने की कैपेबिलिटी पावर सप्लाई रखती है, तो उसमें कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। ये पावर सप्लाई आपको देखने मिल जाएगी स्मार्ट टेक्नो की वेबसाइट से ही 2400 की, बहुत ही आराम से वहां से बाय कर सकते हो। बिल्कुल ही ट्रस्टेड वेबसाइट्स है जो मैं बता रहा हूँ आपको। कॉन्टैक्ट नंबर आप स्मार्ट टेक्नो ढूंढो, वहां पे उनको कॉल करो, व्हाट्सएप मैसेज करो, आपको इजीली
आप उनसे बात करके अपना प्रोडक्ट प्लेस करवा सकते हो। तो अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट कंपोनेंट है जो कि है स्टोरेज। स्टोरेज जो इस बिल्ड में यूज कर रहे हैं यार, हम बजट को देख के स्टोरेज यूज कर रहे हैं बेसिकली। यार हार्ड ड्राइव यूज कर रहा हूं मैं सीगेट की 1 TB की हार्ड ड्राइव, जो कि है 7200 RPM पे बेस हार्ड ड्राइव। बेसिकली यार आप फ्यूचर में एक SSD जरूर ऐड करना अपने इस बिल्ड में, मतलब वो ऐड करोगे तो आपके पूरे ओवरऑल पीसी की परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छी हो जाएगी। बूट टाइम अच्छा होगा, कोई भी गेम ओपन करते हो आप बहुत जल्दी ओपन होगी, कोई भी सॉफ्टवेयर ओपन करते हो वो भी बहुत जल्दी ओपन होगा। अभी बिल्ड के हिसाब से मैं हार्ड ड्राइव यूज कर रहा हूँ बेसिकली, फ्यूचर में आप SSD जरूर ही यूज करना अपनी इस बिल्ड में। ये वाली हार्ड ड्राइव आपको Amazon पे देखने को मिल जाएगी बड़े आराम से, 3100 समथिंग की, वहां से इस हार्ड ड्राइव को बाय कर सकते हो। एक टिप और दूंगा, जो भी कंपोनेंट्स हम यूज कर रहे हैं इस बिल्ड में, अगर आप उनको ऑफलाइन ट्राई करते हो तो शायद से आप 2 से 3 हज़ार अपना जरूर सेव कर लोगे ऑफलाइन मार्केट से ही। तो अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट कंपोनेंट के साथ जो कि है कैबिनेट। कैबिनेट तो यार मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ बेसिकली, मेरा तो कोई टंटा ही नहीं है इसमें बेसिकली यार, क्योंकि कैबिनेट आपकी चॉइस से आपने लगानी है, इतना मुझे पता है, क्योंकि सबने RGB देखनी है, उससे FPS जो आपके इंक्रीज होंगे बहुत ज्यादा, है ना। जॉक्स अपार्ट, मतलब कैबिनेट अपने हिसाब से लगाओ यार आप। मैं सिर्फ बजट में रह आपको सजेस्ट कर सकता हूँ, लेकिन इतना जरूर बताऊंगा, टिप दूंगा, आप कोशिश करना प्री इंस्टॉल्ड फैन मिल जाए आपको कैबिनेट में, तो आपका ही एयर फ्लो अच्छा होगा, तो अंदर हीटिंग इशू नहीं होंगे आपके सिस्टम में। मैं जो यूज कर रहा हूँ चिप्रोनिक्स की MX है, मिड टावर कैबिनेट है बेसिकली, अपना 2400 के आसपास आपको Amazon से देखने को मिल जाएगी। साइड में टेम्पर्ड ग्लास देखने को मिल जाएगा, फ्रंट पे एक RGB स्ट्रिप देखने को मिल जाएगी, पीछे एक आपको प्री इंस्टॉल्ड फैन देखने को मिल जाएगा, और PSU शराउड का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, तो आपकी केबल भी अच्छी बन जाएगी इसमें, तो आप वहां से बाय कर सकते हो इसको यार। तो अब हम चलते हैं, यहाँ पर हमारा बेसिकली होता है खत्म पीसी बिल्ड। यहाँ पर आपका एक पीसी बिल्ड हो चुका है अंडर 30,000 में बहुत ही आराम से। अब रहेगा गाइस पेरिफेरल्स। पेरिफेरल्स में हम जैसे कि क्या क्या यूज कर रहे हैं, मॉनिटर, कीबोर्ड, माउस एंड हेडफोन भी गाइस। तो स्टार्ट करता हूँ मॉनिटर से। मॉनिटर जो इस बिल्ड फुल सेटअप में हम यूज कर रहे हैं बेसिकली, वो है LG का मॉनिटर। सीरियल कोड मैं बता दूंगा वो कौन से वाला है, मैं खुद यूज कर रहा हूँ उसको। अगर मैं इसके फीचर्स की बात करूं, IPS पैनल पे है गाइस ये वाला मॉनिटर, 75 हर्ट्ज का आपको रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है, 5 मिलीसेकंड्स का आपको रिस्पॉन्स देखने को मिल जाता है, एंटी फ्लिकर टेक्नोलॉजी के साथ ही आता है, फ्री सिंक, जी सिंक दोनों ही आपको देखने को मिल जाते हैं, मतलब कूट के भरी पड़ी है इसके अंदर फीचर्स तो भर के। वॉल माउंट देखने को मिल जाएगा, अच्छी बिल्ड क्वालिटी है बेसिकली, 22 इंचेस का ये मॉनिटर है। तो गाइज इसकी प्राइसिंग की बात करूँ, आपको कैलन कंप्यूटर से 8700 समथिंग का देखने को मिल जाएगा, लेकिन मैं बोलूंगा वहां से बाय मत करना, क्योंकि मैंने खुद इस मॉनिटर को बाय करा है 7200 का, और तो और सेल में मैंने इसको देखा है 6400 का। तो क्यों ना आप एक सेल का वेट करना या ऑफलाइन ट्राई करना, ऐसा प्राइस मिलता है, नहीं तो आप Amazon से ग्रैब कर लें। जब भी सेल में मॉनिटर आता है, मैं कहूंगा 6 से 7 हज़ार के बीच में ग्रैब करना है इस मॉनिटर को, इससे ऊपर इसकी वैल्यू नहीं है भैया। अब मैं बात करता हूँ कीबोर्ड माउस की। जो कीबोर्ड माउस इसमें यूज कर रहे हैं हम जेब्रॉनिक्स का ट्रांसफॉर्मर कीबोर्ड माउस है बेसिकली यार। RGB मैंने लेके आनी थी आपके लिए, क्वालिटी भी अच्छी लेके आनी थी, तो मैंने कहा क्यों नहीं ये वाले कीबोर्ड लेके। लेजेंडरी कीबोर्ड को माउस का कॉम्बो बेसिकली यार बहुत चल रहा है, मैंने खुद पर्सनली यूज करा है, अच्छी बिल्ड क्वालिटी से आता है, अच्छी RGB बिल्ड देखने को मिलती है। और तो और जो मैं अभी कीबोर्ड बेसिकली यूज कर रहा हूँ, जो मैं उस कीबोर्ड से बहुत अच्छा है यार। मैंने इतना महंगा कीबोर्ड लिया, रद्द है यार वो, तो मैं लेके आऊंगा उसका रिव्यू, लेकिन उससे बहुत अच्छा है। मैं खुद सोच रहा हूँ यार ये वाला ऑर्डर कर दूं अपने लिए भी। तो आपको Amazon से देखने को मिल जाएगा ये 1200 समथिंग का, बहुत ही आराम से आप वहां से ले सकते हो इस कीबोर्ड माउस को। अब मैं बात करता हूँ इसके हेडफोन्स के बारे में। तो हेडफोन्स जिसमें यूज कर रहे हैं हम यार, वो है कॉस्मिक बाइट के GS410, इनका मॉडल नंबर है। इसमें आपको माइक देखने को मिल जाएगा, अच्छा कंफर्ट देखने को मिल जाएगा। इसकी प्राइसिंग की बात करूं तो आपको अंडर 1K में ये Amazon से देखने को मिल जाएंगे बहुत ही आराम से। यार मैं आपको करने का सजेस्ट अपने वाले हेडफोन भी कर सकता था बेसिकली, यार आसपास दिख नहीं रहे, मैं आपको दिखाता या स्क्रीन पे आ जाएंगे वो वाले, लेकिन मैंने वो बेसिकली इसलिए नहीं करे यार, उनसे मेरे ईयर्स में होता है बहुत ज़्यादा पेन और हेडेक भी होना शुरू हो जाता है। तो मैंने और 1-2 अपने सब्सक्राइबर से सुना है कि वो हेडफोन अच्छे नहीं है, तो इसलिए मैं आपको सजेस्ट नहीं कर रहा। बाकी आपकी चॉइस है यार, आपको Amazon से वो 800 समथिंग के देखने को मिल जाएंगे, आप उनको भी कंसीडर कर सकते हो। अगर मैं ओवरऑल इस पूरे बिल्ड की परफॉर्मेंस की बात करूं यार, 720 पे लो टू मीडियम पे अच्छे FPS आपको दे देगा, मतलब 60 तो आपको लो बड़े आराम से देगा, मीडियम पे आपको 45 to 55 दे देगा बहुत ही इजीली, मतलब कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। वो सारी ट्रिपल एयरटेल को चलाने की एबिलिटी रखता है, 1080 लो पे भी सारी गेम्स रन कर देगा, मतलब कोई भी ट्रिपल एयरटेल की गेम रिजेक्ट नहीं करेगा चलाने से, सारी गेम्स को चलाएगा। अगर 1080 पे आपने खेलनी है यार, तो स्टोरी मोड्स गेम को खेलो,
क्योंकि बेसिकली फंडा FPS आपको पता नहीं पता तो एक डेडिकेटेड वीडियो मैं बना दूंगा, क्योंकि ऑनलाइन जितने भी गेम्स होती है मल्टीप्लेयर थोड़ा FPS मैटर ज़्यादा उसमें करता है, स्टोरी मोड में इतना FPS मैटर नहीं करता। मतलब वो हमारे प्रेफरेंस के ऊपर, हमने कितनी लैगी खेलनी है, मतलब लैगी भी क्या है यार, 30 FPS में गेम सही चल जाती है, प्लेबल चल जाती है, तो ये तो फिर भी आपको 45-50 FPS निकाल देगा बहुत ही आराम से। फ्यूचर में एक रैम भी अपग्रेड कर लोगे तो परफॉर्मेंस इसकी और भी अच्छी हो जाएगी। और तो और ये फ्यूचर प्रूफ इसलिए है यार कि फ्यूचर में कोई डेडिकेटेड आप ग्राफिक कार्ड यूज़ करते हो तो भाई फिर तो बल्ले बल्ले आपकी पूरी, ठीक है ना। मजे से यूज़ करो इस बिल्ड को, आराम से चलाओ, कोई दिक्कत नहीं है। 60 to 100 FPS बहुत आराम से निकलेगा RX 570 से कार्ड पे या 1650 सुपर से कार्ड में बहुत ही ईजिली। तो गाइस उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई। अगर वीडियो पसंद आपको आई है तो हमारी इस वीडियो को लाइक करो, अगर आप चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट किसी ऐसी वीडियो में, तो के लिए बाय बाय गाइस। और हाँ गाइस, ऑलवेज गिव योर बेस्ट।